एप्सविप नाम एक ऐसी गैर शनाख्त शुदा आवाज़ को दिया गया है जिसे यूएस नेशनल ओशनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन ने हाइड्रोफोन में रिकॉर्ड किया था। इस आवाज़ को 1991 में पैसिफिक पर रिकॉर्ड किया गया था। ये आवाज़ मौसमी दिखाई देती है, आमतौर पर बहार और ख़ज़ां में बहुत ज़्यादा सुनाई देती है, लेकिन ये वाज़ेह नहीं है कि इसकी वजह मौसमी तब्दीली है या नहीं। इस आवाज़ को विसल का नाम दिया गया है। इसे नेशनल ओशनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन के हाइड्रोफोन ने 1997 में रिकॉर्ड किया था। नेशनल ओशनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक विसल आतिशफिशा आवाज़ों की तरह है जो इससे पहले पैसिफिक ओशन के मारियाना वोल्केनिक आर्क में रिकॉर्ड की गई थी, लेकिन क्योंकि ये आवाज़ 3 के बजाय सिर्फ एक हाइड्रोफोन में रिकॉर्ड हुई थी, लिहाजा इसे नामालूम समझा जाता है। ये आवाज़ कहाँ से पैदा होती है इस बारे में मालूम नहीं किया जा सका, लेकिन ये बहरल काहिल में कहीं है। ब्लूप का नाम एक अल्ट्रा लो फ्रीक्वेंसी और इंतहाई ताकतवर पानी के अंदर से आने वाली आवाज़ को दिया गया है जो 1997 में यूएस नेशनल ओशनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन के ज़रिए रिकॉर्ड की गई थी। इस आवाज़ को पैसिफिक ओशन के दूर दराज मकाम तक सुना गया था और ये आवाज़ हाइड्रोफोन में कई बार रिकॉर्ड हो चुकी है। नेशनल ओशनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन की वजाहत के मुताबिक ये आवाज़ तेज़ी से बढ़ रही थी और इसे एक से ज़्यादा सेंसर्स में सुना गया था। ब्लूप का ऑडियो प्रोफाइल किसी जानदार से मिलता जुलता है, लेकिन ये ब्लू व्हेल की आवाज़ से कई गुना ज़्यादा बुलंद था। नेशनल ओशनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक ये आइसबर्ग स्क्रैचिंग की आवाज़ है। जूलिया एक ऐसी आवाज़ है जो 1 मार्च 1999 को यूएस नेशनल ओशनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन के ज़रिए रिकॉर्ड की गई थी। नेशनल ओशनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक ये आवाज़ किसी बड़े आइसबर्ग के हरकत करने की थी। इस आवाज़ को तकरीबन 2 मिनट और 40 सेकंड तक सुना गया था। स्लो डाउन एक आवाज़ है जो 19 मई 1997 को यूएस नेशनल ओशनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन के ज़रिए हवाई बहर काहिल में रिकॉर्ड की गई थी। इस आवाज़ को ये नाम इसलिए दिया गया क्योंकि आवाज़ आहिस्ता आहिस्ता तकरीबन 7 मिनट तक कम होती रही। ये आवाज़ 1997 से लेकर हर साल सुनी जाती है। इस आवाज़ की वजह बड़े आइसबर्ग की रगड़ है। ट्रेन का नाम एक ऐसी आवाज़ को दिया गया था जिसे 5 मार्च 1997 को अस्तवाई बहर काहिल के हाइड्रोफोन में रिकॉर्ड किया गया था।
नेशनल ओशनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन ने इस आवाज़ की वजह को भी आइसबर्ग करार दिया है।